और इसकी देखिए फ़र्क है ना। तो गाइस आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि साइकिल के टायर्स कैसे चेंज करने। हमारे साथ है बीटी विन की माई बाइक, सबकी फेवरेट बाइक है ये। सो हम हमारे नियर बाय लोकल साइकिल शॉप पे आए थे, वहीं से टायर हम लोग डलाएंगे यहाँ पे। उसके पहले आपको हवा निकाल लेनी है। तो हमारे साथ है रमेश भाई, इनका शॉप है यहाँ पे जीआईपी सेल्फ सर्कल के एग्जैक्ट सामने। किसी को भी आप पूछोगे ये एक ही साइकिल शॉप है यहाँ पे। अभी ये ट्यूब अलग कर दी है रिम से। सो दीज आर आवर सेट ऑफ टायर्स। ये है 26x2.10। थोड़े से ब्रॉड हैं, इससे राइडिंग एक्सपीरियंस इससे आपका और स्मूथ हो जाएगा। अब ये ट्यूब चढ़ गई है। रमेश भाई लगाने में कितना टाइम लग जाता है, अगर जैसे किसी को एकदम बहुत अर्जेंट हो और लगाना हो? तो अभी हो जाएगा 15-20 मिनट में। 15-20 मिनट का टाइम लगता है, इसमें कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता। देखिए बहुत रिम चमक रहा है, एकदम मस्त लग रहा है। अभी पीछे का भी चेंज होगा, फिर मैं आपको इसका दोनों का विथ चेक कराऊंगा साइड बाय साइड रख के। अभी आप देख लीजिए कैसा है। डालो भैया थोड़ा सा। सो ये भी फ्रंट टायर इंस्टॉल हो चुका है। ओके, इसमें ये 15 नंबर का ये रिंग स्पैनर है, ये आपको फिट होगा। सब साइकिल्स में सेम रहता है ना? हाँ, सारी साइकिल्स में सेम रहेगा। 50 नंबर का रिंग स्पैनर। आपको मैं एक बार शॉप का लोकेशन दिखा देता हूँ। जय भोले साइकिल मार्ट। अगर आप रात्रि बाज़ार से बड़ौदा में रहते तो रात्रि बाज़ार से स्ट्रेट आएंगे तो यहाँ जीआईपीसीएल सर्कल है, बस उसके एकदम अपोजिट साइड में ही यहाँ पे इनका शॉप है। फ़ोन वाले शॉप है उसके जस्ट बाजू में। शॉप का एड्रेस मैं आपको लिंक में दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। तो आपको जो टायर के लिए जब टायर निकालते हैं तो आपको पीछे का जो वी ब्रेक्स है उसको ओपन कर लेना है प्रेस करके, तो यहाँ पर टायर रिलीज आ जाएगा, बाहर निकल जाएगा। अभी पीछे का टायर भी सेम चीज़ है, सेम प्रोसेस है खोलने का। अभी टायर खुल रहा है। हमें एक नया सब्सक्राइबर मिल गया हमारे वीडियो के लिए। हेलो, सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पे आपको बाइक के टायर्स भी चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएंगे। साइकिल रिलेटेड एवरीथिंग यहाँ पे है, सब एसेसरीज, ट्यूब व्यूब सब है। सो एक टायर लग चुका है हमारा। अब ब्रॉडनेस देखिए, खाली टायर का ब्रॉडनेस।
अब ये फैट टायर बन गई है हमारी, बहुत फैट भी नहीं है बट काफ़ी, उससे तो काफ़ी ब्रॉड हो गया। ये देखिए इसकी थिकनेस देखिए और इसकी देखिए, फ़र्क है ना। रोड पे चलेंगे सो आप कभी भी अगर आपको टायर फिटिंग करवाने तो हो सके तो जितने भी लोकल शॉप्स हैं उनके पास में जाइएगा। हम चाहते तो इसको डीकैथलॉन भी ले आ सकते हैं, पर डीकैथलॉन जाना इट्स नॉट वर्थ, बहुत काफ़ी दूर भी पड़ता। सो इट्स बेटर आपका नियर बाई कोई भी लोकल स्टोर है वहाँ से ये चीज़ कराइए। सो ये दूसरा टायर भी है, बस अब डल ही गया है। चेन अलाइनमेंट हो रही है। अब ब्रॉडनेस देखिए टायर की। सो फाइनली आवर साइकिल इज़ रेडी। अब इसको हम टर्न करेंगे और आपको एक बार एक राइडिंग एक्सपीरियंस शेयर करेंगे इसका। फाइनली साइकिल अब रेडी हो चुकी है। सो दिस इज हाउ द टायर लुक्स। बाइक ये इसमें बहुत फर्क है, वो उसके टायर बहुत बड़े हैं।